अस्सलामुअलैकुम। मैं बना रही हूँ आज चिकन दाना। तो मैंने ले लिया है नमक, लहसुन अदरक का पेस्ट, बेसन, नींबू का रस, फूड कलर, गरम मसाला, हल्दी और धनिया पाउडर, मिर्ची और चिकन पाउडर। तो हमने ये ले लिया है। ये मैंने पाव मतलब कि मुर्गी ले ली है और मैं इसके अंदर सब मतलब मसाले डाल रही हूँ। तो अब मैं डाल रही हूँ मिर्ची, लाल मिर्ची, अगर आप चाहे तो उससे कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। अब मैं डाल रही हूँ यहाँ पे नमक और ये गरम मसाला, और अब मैं डाल रही हूँ नींबू का रस। अगर आपके पास दही हो तो आप दही भी डाल सकते हो, मैंने दही नहीं डाला है यहाँ पे। और ये डाल रही हूँ मैं फूड कलर। ये मैं यहाँ पे बेसन डाल रही हूँ। अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर हो तो आप कॉर्नफ्लोर भी डाल सकते हैं। अब मैं इसे मिक्स कर रही हूँ। आप देख सकते हैं अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अब मैं इसे 1 घंटे तक फ्रिज में रख दूँगी। 1 घंटा हो गया, मैंने फिर से निकाल लिया है। अब इसे एक बार हम फिर हिलाएंगे। गर्म होने के लिए रख दिया है। अब हम इसे फ्राई करेंगे। आप देख सकते हैं कितने अच्छे लग रहे हैं। अगर आप मेरी वीडियो पर नए आए हो या आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना मत भूलें। और जिन जिन लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। बाय बाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम।